हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, अगर आपको फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है, अगर आप अपने खुद की स्टोरी देखने जाते हैं या फिर आप किसी और की स्टोरी देख रहे हैं, अगर आपको उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर अक्सर क्या होता है कि जो फेसबुक है इसमें कुछ ग्लिच चल रहे होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। काफ़ी बार यहाँ पर जो पोस्ट में जो रील्स होती हैं उनमें भी आवाज़ नहीं आती है, जो आपकी स्टोरी होती है उनमें भी कई बार जो आवाज़ है वह नहीं आती है, साउंड प्रॉब्लम रहती है। अब देखिए, सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन में इस तरह से बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद आपको इस तरह से यहाँ पर जो है आपको सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको ऐप्स पर क्लिक करना है और उसके बाद आप सभी को फेसबुक पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग जो है स्टोरेज एंड कैच पर क्लिक करके यहाँ पर कैच क्लियर कर दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पर आपको फेसबुक सर्च करना है और एक बार चेक कर लेना है कि अगर कोई अपडेट आ रहा होगा तो आपका वह अपडेटेड होना चाहिए। आपको यहाँ पर अपडेट पे क्लिक कर देना है और अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। जब आप यहाँ पर इस ऐप को अपडेट कर लेंगे फेसबुक को और अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेंगे, तो यहाँ पर जो आपका जो अपडेट है, जो आपका अपडेटेड वर्जन है फेसबुक का, वह आपका इंस्टॉल हो जाता है। और उसके बाद जब आप करेंगे तो जो भी एरर या प्रॉब्लम आ रही होगी वह यहाँ पर सोल्व हो जाती है। अब देखिए दोस्तों, 90% यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम जो है सोल्व हो जाएगी। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे, अगर इससे भी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो फिर आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पर जो आपका फेसबुक है वह ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप सब यहाँ पर जो आपकी प्रोफाइल है यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप सभी थोड़ा नीचे आएंगे, आपको देखने मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट, क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर देखने मिलेंगे काफ़ी ऑप्शंस। आपको यहाँ पर जो है क्लिक करना है रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर। और यहाँ पर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक करने के बाद आप सब यहाँ पर इंक्लूड पर क्लिक करेंगे। काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, आप सभी देखेंगे। अब देखिए, यहाँ पर आपको देखने मिलेगा स्टोरीज़ का, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको लिखना है हेलो डियर फेसबुक टीम, डियर फेसबुक टीम, माय फेसबुक स्टोरी। अब देखिए, यहाँ पर हमने इस तरह से मैंने जो चीज़ें लिखी है आपको यहाँ पर वही लिख देनी है। उसके बाद आप सब यहाँ पर सेंड पर क्लिक करके रिपोर्ट सेंड कर देंगे। अब देखिए, यहाँ पर दोस्तों ये जो प्रॉब्लम होती है वह आपकी फ़िक्स हो जाएगी। थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।